मेरा नाम जोगिंदर सिंह है। मैं अपने सांस की दिक्कत थी मेरे को, उस इलाज के लिए MGS मैस में आया और डॉक्टर प्रयाग गर्ग जी से मेरा इलाज ट्रीटमेंट जो शुरू हुआ। मेरे को बहुत अच्छा लगा। हर तरह से अच्छे व्यवहार से ठीक था, हॉस्पिटल अच्छी सेवा की।